नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है दिमाग के लिए। इसमें मैं वीडियो में आपको 3 प्रॉब्लम्स आपको बताने जा रहा हूं जो दिमाग में आती हैं, जैसे कि टिनिटस की प्रॉब्लम, दिमाग का कुछ भी बोलते रहना। एक तो टिनिटस की प्रॉब्लम होती है और एक होती है अजीब अजीब आवाज़ों का आना। और इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं? इसमें सिम्टम्स होते हैं आपका बीपी, अगर आपका हाई होगा तो सिम्टम्स बढ़ेंगे, या आप ज़्यादा सोच रहे हैं, या आपको आवाज़ें अजीब अजीब आवाज़ों का आना। और ये रोने की भी आवाज़ हो सकती है और हंसने की भी आवाज़ हो सकती है। और दूसरा है इसमें हंसना। कुछ लोग इसमें क्या करते हैं, हंसते रहते हैं, अपने आप से बातें करना और हंसते रहना। और ये सिम्टम्स क्या होते हैं, ये भी आपके बीपी से ही संबंधित हैं, आपके सोचने से संबंधित हैं। जैसे जैसे आपका बीपी बढ़ेगा, आपके सिम्टम्स कैसे बढ़ेंगे? जैसे कि आप किसी चीज़ को सोच रहे हैं, दिमाग से दिल तक की ये परेशानी आती है। जब आप ज़्यादा सोच रहे होते हैं, जब दिमाग से आप ज़्यादा सोचेंगे तो दिल और दिमाग दोनों एक हो जाते हैं। तो आप फिर क्या करते हैं, अपने आप से बातें करना शुरू कर देते हैं। तो इसमें हम बोलते हैं हंसना मना है। इसके 2 चैप्टर मैं पहले बना चुका हूँ वीडियो के। ये मैं तीनों को मिक्स कर रहा हूँ इस वीडियो में। इसमें आपका बोलते रहना, टिनिटस का आवाज़ आते रहना, या आपका सिम्टम्स कोई भी, जैसे कि आवाज़ें आना, रोना, हंसना, रोने की आवाज़ आना, या हाँ मैं हूँ, दिमाग में आवाज़ आना, या मैं हूँ, नहीं हूँ, जा रहा हूँ, आ रहा हूँ, अब मैं नहीं जाऊँगा, अब मैं क्रोध करूँगा, क्रोध करूँगा, क्रोध करूँगा, ऐसे बोलते रहना। कुछ भी सिम्टम्स हो सकता है। और इसमें तीसरा होता है शक। मैंने इसमें शक की भी बनाई है और हंसना मना है और बोलते रहना क्या भी है इसमें। अब मैं इनको तीनों को मिक्स कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको मैं, जैसे कि शक, किसी का किसी के प्रति शक होना, और ये शक फैमिली में किसी के ऊपर भी हो सकता है, या बाहर किसी और किसी पर भी हो सकता है। जैसे कि आप कहीं गए हुए हैं किसी डॉक्टर के पास, या एसी ऑन हुआ है तो आपको लगा कि ये मेरी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ सिम्टम्स आपको लगेगा। तो ये सिम्टम्स क्या होते हैं, बहुत तेज़ी के साथ अपने आप बदलते रहते हैं, चलते रहते हैं। शक, हंसना मना है और दिमाग में आवाज़ें आना, 3 सिम्टम्स के ऊपर मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। और आपको मैं इसमें बचने के लक्षण, इसमें आप जो बचेंगे, क्या क्या लक्षण होंगे और उन लक्षणों से आपको कैसे बचना है, उन लक्षणों से आपको कैसे बचना है, अपने आप को कैसे बचाना है। तो ये लक्षण भी मैं इसमें आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे कैसे आएंगे, और यहाँ पर आपको ये जो लक्षण हैं इनसे आपको कैसे बचा जाए, कैसे आप इससे दूर हो पाएंगे और कितना दूर हो पाएंगे, और ये सिम्टम्स कितने आपसे दूर रहेंगे। तो इसमें पहले मैं बताने जा रहा हूँ शक का और आवाज़ें आना। जैसे कि आवाज़ आती हैं और ये कंटिन्यू आवाज़ आती है इसमें, और बोलते रहता है दिमाग इसमें। और दिमाग ये इस तरीके से बोलता है कि ये आपकी प्रॉब्लम्स जो है बढ़ा देता है। और ये सिम्टम्स क्या होते हैं, जैसे कि आप किसी चीज़ को सोच रहे हैं या शक आ गया आपको, तो आप उसको कंटिन्यू सोचते रहेंगे। तो यहाँ पर अपने आपको बचाना है, उस चीज़ से आपको निकलना है। फैमिली में बैठकर बात करें, उस चीज़ का
जो भी आपका प्रॉब्लम्स है आप बात कीजिए और उससे आप निकलिए। यही एक आसान तरीका है। उसको ज़्यादा ना सोचें। कुछ ऐसे होते हैं कि शर्म की वजह से नहीं बोल पाते, तो यहाँ पे आप अपनी तरफ से गलती कर रहे हैं। कुछ डर कर नहीं बोलते कि कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो इससे आपको निकलना होगा। डरना नहीं है और ना ही घबराना है। आपको खुलकर उसी फैमिली मेम्बर से बात करें जो भी प्रॉब्लम्स है और उसको क्लियर करें। जितना इग्नोर करोगे, जितना जल्दी इससे निकलोगे, आपके ये लक्षण जो हैं इससे आप बच जाएंगे। दूसरा है बोलता रहना किसी भी चीज़ का, जैसे कि आवाज़ आना। इसमें आवाज़ जो होती है कई प्रकार की हो सकती है। रोने की आवाज़, हंसने की आवाज़, या मैं हूँ, हाँ हूँ, जा रहा हूँ, आ रहा हूँ, मैं क्रोध करने वाला हूँ, क्रोध करूँगा, या कोई भी मैं अब गाली दूंगा, तो वो चलता रहता है। तो इससे आपको निकलने के लिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले अपना बीपी का ध्यान करें और कोई भी गर्म चीज़ का प्रयोग ना करें। शराब, सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, पान मसाला, कोई भी प्रकार का नशा आपको नहीं करना है। ना ही जो शक करते हैं उनको करना चाहिए, क्योंकि उनका बीपी हाई होगा, सिम्टम तेजी के साथ बदलते हैं। इसमें गर्म चीज़ का प्रयोग ना करें। ठंडा जूस पिए, बर्फ़ वाला नहीं, जूस डेली पीजिए। इसमें मैं आपको बताऊंगा खाने पीने में भी। तो इसमें जो बोलने के जो सिम्टम्स आते हैं, आवाज़ आना, आपको ऐसा लग रहा है आप खाना खा रहे हैं तब भी आवाज़ आ रही है, और आप रात में सो रहे हैं तो भी आवाज़ सुनते सुनते ही आप सो रहे हैं, और पता लगा मॉर्निंग में माइंड भी फ्रेश नहीं होता। तो इसमें सिम्टम्स जो होते हैं ये तेज़ी के साथ बदलते हैं। तो यहाँ पर आपको अगर कोई चीज़ आपको ऐसा लग रहा है, ऐसा आ रहा है, तो सबसे पहले तो अपने खान पीन पर अपना ध्यान रखें। कोई भी गर्म चीज़ का प्रयोग, कोई भी नशा आपको इसमें नहीं करना है। बहुत से कहते हैं जी हम तो तंबाकू खाते हैं, इसके बिना तो हम सुबह हम उठ भी नहीं पाएंगे। तो ये चीज़ें तो आपको बंद करनी पड़ेंगी अगर आपको बचना है। अगर आपको अपनी ज़िंदगी से प्यार है तो आपको नशा, तो कोई भी प्रकार का नशा हो, उसको तो आपको छोड़ना पड़ेगा। आप जूस का सेवन कीजिए, 3-4 जूस डेली पीजिए बिना बर्फ़ का, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके सिम्टम्स भी चेंज होंगे और आपका जो माइंड जो आपका गर्म हो जाता है, इसमें आप किसी चीज़ को ज़्यादा सोचेंगे, रिवर्स लेंगे, करते रहेंगे। आप एक नॉर्मल सी बात आपको बता रहा हूँ, आप रेस किसी चीज़ को या किसी बाइक को आप या गाड़ी को एक्सीलेटर दबा रहे हैं, चला रहे हैं, तो वो तो गर्म तो होगी ही, मशीन गर्म होगी, गर्म हो जाएगा, इंजन गर्म हो जाएगा। तो ऐसी ही दिमाग है। दिमाग पर आप ज़्यादा प्रेशर डालेंगे तो क्या होगा, दिमाग गर्म होगा, आपको लगेगा कि बहुत गर्म गर्म भाप निकल रही है, आपको नीचे से, दिमाग से नीचे दिल की तरफ आपको एक झनकार सी, एक महसूस सी देगी, जिसमें कि आपको डर और घबराहट दोनों हो जाएंगे। तो ये वो ही प्रेशर है। इसलिए रेस ज़्यादा ना लें, दिमाग को ज़्यादा काम ना लें। अगर कोई चीज़ आ रही है उसको इग्नोर करो, कोई शक पैदा हो रहा है उसको इग्नोर करो और बात करो, जो भी फैमिली में है। डरना घबराना कुछ नहीं, क्योंकि अगर आप हिचक रहे हैं बात करने में, तो आप अपने को ही खतरे में डाल रहे हैं, क्योंकि आप दिमाग से काम ले रहे हैं कंटिन्यू दिन रात। क्योंकि आपका क्या होगा, रात में आप सोने के लिए जाओगे तो सोओगे नहीं, 1-2 बजे नींद भी आ गई तो आप सुबह उठोगे तब भी मुश्किल से 1 मिनट लगेगा आपको। 1 मिनट आप अपने आप को थोड़ा फ्रेश महसूस करेंगे, फिर दोबारा वही रिवर्स शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये रुकता नहीं है। जब तक ये आप इस चीज़ को इग्नोर नहीं करोगे, बात नहीं करोगे, घबराना नहीं है, हिचकना नहीं है। फैमिली से किसी भी मेंबर से कोई प्रॉब्लम है तो बात करो, या कहीं कोई बिजनेस में प्रॉब्लम्स है तो बात करो, कोई दोस्त से प्रॉब्लम है तो बात करो। तो कोई भी अपने दिमाग में ऐसा शक ना आने दें, और कोई भी बात अगर आपके दिमाग में बोल रही है तो उसको इग्नोर करो। खाने पीने का ध्यान करो, नशे से बिल्कुल दूर हो जाओ। इसमें मैं आपको अभी परहेज भी बताऊंगा। अब मैं हंसने के ऊपर आता हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं कि अपने आप बातें करते रहते हैं और हंसते रहते हैं। उनकी स्थिति क्या होती है, ये दिमाग और दिल जब दोनों एक हो जाते हैं तो ये अपने आप से ओवर कंट्रोल हो जाता है सब कुछ। आप कहीं पर बैठे तो आपको ये भी नहीं पता होता कि आप बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, क्या कर रहे हैं। पता लगा कि आप अपने आप से बातें कर रहे हैं, खुद अपने आप से बात कर रहे हैं।
आप अपने शीशे के सामने आके जाके बात करेंगे, या अपने आप अकेले में आप बातें करते रहेंगे और हंसते रहेंगे। जहां आपका ये हंसना शुरू होता है, यहीं पर हंसना मना है, क्योंकि ये हंसना जब शुरू हो जाता है तो आप जो पागल की दिशा है, कहते थे कि पागलपन की दिशा आ जाना, पागलपन आ गया है, ये पागल हो गए हैं, तो उस दिशा की तरफ आप जाने शुरू हो गए हैं, उस रास्ते पर आप जाने शुरू हो गए हैं। तो यहाँ पे मैं आपको कहूँगा, अगर आप अपने आप से बातें कर रहे हैं तो बंद कर दें। बातें नहीं करेंगे तो हंसेंगे भी नहीं। सबसे पहले आपको अपने आप से बातें करना नहीं है, बिल्कुल नहीं करना। अगर ऐसी स्थिति आती, तुरंत किसी के साथ बात में लग जाओ, इग्नोर करो, और बातें नहीं करोगे अपने आप से तो हंसोगे नहीं। क्योंकि जब भी आप अपने आप से बातें करेंगे तभी आप हंसेंगे उस चीज को सही करने के लिए। नहीं नहीं नहीं, ये सही है, आप अपने आप बात करेंगे, तो ये चीज से आपको निकलना है। अब मैं आता हूं आपके परहेज आपको बता दिया है मैंने, चावल, खटाई, अंडा, नॉनवेज। ठंडी चीजें सर पे ना डालें। ठंडी चीज, अगर तीनों सिम्टम्स है, ये ठंडी चीज अपने कोई भी सिर पे ना डालें। गुनगुना पानी का इस्तेमाल करें, और जितना आप हो सके गर्म चीजों से दूर रहें, क्योंकि गर्म चीज आप खाएंगे प्रेशर बढ़ेगा। तो इसमें जो सिम्टम्स हैं वो मैंने आपको बता दिए, लक्षण बता दिए, लक्षण के बचाव बता दिए हैं, आपको परहेज बता दिया है। खाने में आपको बताने जा रहा हूँ, आपको खाने में लिक्विड, जितनी ग्रीन सब्जी खाएंगे, ब्लड जितना आपका पतला होगा उतना आपको फायदा होगा। कुछ लोगों की उम्र होती है 40+, 30+, 40+, 50+, और वो ऐसी अवस्था में होते हैं तो उनके लिए तो बहुत ही घातक है। तो यहाँ पर आपको जो है, इसमें ग्रीन सब्जी का सेवन करें, जितना आप बचेंगे उतना अच्छा है। और जितना आप ग्रीन सब्जी पिएंगे लिक्विड, बहुत आपको फायदा होने वाला है। जूस पीजिए, और गरम मसालों का प्रयोग ना करें, और जितना आप इन चीज़ों को इग्नोर करोगे उतना ही आपकी प्रॉब्लम सिम्टम्स आपके जो है बढ़ेंगे नहीं। अब इसमें आप दवाई मंगा सकते हैं, ये व्हाट्सएप नंबर चल रहा है, इसमें आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी। हमारी दवाई इसमें जो है 6 से 7 महीने का कोर्स होता है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है हमारी दवाई का, और आपकी प्रॉब्लम्स 6 से 7 महीने में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। किन्हीं की ज़्यादा सिम्टम्स होते हैं तो 7 से 8 महीने लग जाते हैं, और जीवन भर के लिए ये सिम्टम्स जो होते हैं कभी भी आपकी बॉडी में नहीं आएंगे, और आप अपने आप को फ्रेश महसूस करेंगे पहले महीने की दवाई में। और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, लोगों तक पहुँचे ये वीडियो, और लोग फ़ायदा उठा सकें। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूँ। अब मैं आपसे आगे चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया। देश में ही नहीं, विदेशों में भी हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।